अगर आप अपने पशु में रुमेन के कीड़ा, लिवर फ्लू के कीड़ा, लंग्स के कीड़ा, आँख के कीड़ा और चमोकन से परेशान हैं तो फ्लोडाबोलस नंबर 1 समाधान है। फ्लोडाबोलस मार्केट से लाएं, अपने पशु को खिलाएं, 5 कीड़ों को एक बार ख़त्म करें। रुमेन के कीड़ा, लंग्स के कीड़ा, आँख के कीड़ा, लिवर फ्लू और चमोकन आप लाएंगे ना दोस्त, एक बार यूज करेंगे ना दोस्त, हमें आशा है कि आप यूज करेंगे। और जब आप यूज करेंगे, उपयोग करेंगे तो हमारी आपकी विश्वसनीयता बढ़ेगी। धन्यवाद।